वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के सदर एस क्यू आर इलिया ने एक वर्चुअल इजलास में हिंदुस्तान में चल रहे मुख्तलिफ एहतजाज की हमायत में बयान दिया और मुजाहरत करने वाली सभी जमातों को एक साथ आकर हुत को गिराने की अपील किया क्योंकि यही एक रास्ता इस हुत ने छोड़ा है लोगों के लिए कि वो एक मूवमेंट खड़ी करें पीपुल्स मूवमेंट खड़ी करें ऐसा लगता है कि अब नौजवान भी बाहर आएंगे रोजगार के मसले को लेकर मजदूर भी बाहर आएंगे काले कानून मजदूरों के खिलाफ बनाए गए हैं और हमारी महिलाएं हमारी बहनें हमारी बेटियां भी बाहर आएंगी जो अत्याचार के साथ हो रहा है इसके लिए उन्होंने साल 2011 में अरब ममालिक में हुए احتجاج यानी अरब स्प्रिंग का हवाला दिया कि कैसे उसकी वजह से वहां की हुकूमतें रेजा रेजा हो गईं इसकी मिसाल अगर हम देना चाहें तो हम अरब अपराइज़िंग्स से दे सकते हैं जो अरब स्प्रिंग के शक्ल में

किसान मोमेंट हो मजदूर की तहरीक हो तलबा की स्टूडेंट्स की तहरीक हो और हमारे महिलाएं आए मैदान में इन सब के दरमियान में अगर कोई ऐसा क्वाल्यूशन बनता है कि ये पूरा मोमेंट जो है इन सब इशूज को लेकर खड़ा हो तो मैं समझता हूं कि वो एक रिमार्केबल चीज होगी और लोकतंत्र के अंदर यानी डेमोक्रेसी के अंदर ये बहुत ही कामयाब मूवमेंट और अगर इसका आगाज हिंदुस्तान से होता है तो ये हिंदुस्तान की तहरीक दुनिया के बहुत सारे मजलूमों को जहां जहां भी डेमोक्रेसी पाई जाती है वहां के लोगों को तहरीक देगी कि साहब अगर हमारे पर डाका डाल जाएगा तो हम इस तरह मैदान में अब सवाल ये है कि जिस एहतजाज को जमहूरियत में अपने हकूक तलब करने का जरिया बनाया गया है उसे जनाब इलियास हुकूमत गिराने का हथियार बना रहे हैं क्या ऐसा करना जमहूरीत के खिलाफ नहीं जिसे आवाम की अक्सरियत ने चुना उसके खिलाफ साजिश करना क्या जमहूरियत के खिलाफ नहीं